मैजिक पिलो स्टोरीज में आपका स्वागत है नन्हे दोस्तों। आज हम एक बहुत ही प्यारी और थोड़ी सी शोरगुल वाली कहानी के सफर पर चलने वाले हैं। हमारी आज की इस कहानी का नाम है कोजी टाउन के गड़गड़ाते खर्राटे। तो बस अपनी रजाई तान लीजिए, आंखें बंद करने की तैयारी कीजिए और चलिए इस सफर की शुरुआत करते हैं। अब कोजी टाउन वैसे तो बहुत ही शांत और एकदम सपनों सा सुंदर शहर था, लेकिन वहां एक बहुत बड़ी और गड़गड़ाने वाली परेशानी थी जो किसी को भी चैन से सोने नहीं देती थी। जरा सोचिए, ये परेशानी इतनी तेज थी कि बेचारे चांद को भी अपने कान बंद करने के लिए ईयर मफ्स पहनने पड़ते थे। भाग 1। मिलिए ब्रूनो द डॉग से, जो सबसे प्यारा, सबसे मुलायम और सबसे ज्यादा नींद वाला सुनहरा पपी है। और पता है, यही ब्रूनो उस सारे शोर की वजह था। वैसे वो बहुत ही प्यारा था और किसी को तंग नहीं करना चाहता था। उसे तो बस दुनिया में सबसे ज्यादा अपनी नींद प्यारी थी। लेकिन ब्रूनो के साथ एक छोटी सी दिक्कत थी जो असल में बहुत बड़ी थी। वो खर्राटे लेता था, और वो भी कोई आम खर्राटे नहीं। जब वो सोता तो कुछ ऐसी आवाजें आती थीं, रोंक, स्नॉर्क, वुश, एकदम जोरदार आवाज। भाग 2। अब तक के सबसे तेज खर्राटे। जली की तरह हिलना और पर्दे फड़फड़ाना। हर रात पूरा का पूरा घर एक जली के कटोरे की तरह कांपने लगता था। ब्रूनो की मालकिन मिया तो उछलकर बिस्तर से ही बाहर गिर जाती थीं, और एक्वेरियम की मछलियां तो डर के मारे बस गोल गोल घूमने लगती थीं। और फिर एक रात 3, जी हां, सोने से पहले ब्रूनो ने पपी बिस्कुट के पूरे 3 बड़े कटोरे सफाचट कर लिए। उसका पेट एकदम गोल मटोल हो गया और वो बहुत जल्दी गहरी नींद में सो गया। और बस उसी रात ब्रूनो ने इतिहास का सबसे जोरदार खर्राटा लिया। इस महाखर्राटे का असर तो देखना बनता है। कमरे का एक लैंप लुढ़क कर गिर गया। बाहर एक बेचारी गिलहरी लुढ़क कर पेड़ से सीधे नीचे आ गिरी, और आसमान के बादल भी चौंक कर दूर उड़ गए। बेचारे पड़ोसी मिस्टर पटेल ने तो अपनी नींद खराब होने पर थक कर एक गहरी लंबी सांस ली। भाग 3। एक शांत रात की तलाश, जहां मिया इन गड़गड़ाते खर्राटों को ठीक करने की कोशिश करती है। ये सब देखकर मिया ने ठान लिया कि वो इस परेशानी को दूर करके ही मानेगी। वो कोजी टाउन के थके हुए लोगों के लिए वापस से वो प्यारी सी शांति लेकर आएगी। मिया ने कई सारी प्यारी प्यारी कोशिशें की। उसने ब्रूनो को एक बहुत ही नरम तकिया दिया, पर बात नहीं बनी। नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर एक बहुत ही मीठी लोरी बजाई, फिर भी कोई फायदा नहीं। नहीं, अभी भी नहीं। यहां तक कि शांत नींद की ऊर्जा के लिए उसे मुलायम मौजे भी पहनाए, लेकिन जवाब में सिर्फ एक जोरदार स्नॉर्कलिंग ही मिला। अब सोचने वाली बात यह है कि आखिर कोजी टाउन में शांति कैसे वापस आ सकती है। ऐसा कौन सा जादू होगा जो इस बड़े सुनहरे कुत्ते को आराम से और बिना आवाज किए सोने में मदद करेगा। भाग 4। जादुई सोने के समय की सैर, जिससे दिन की ऊर्जा खत्म हो सके। अगली ही शाम मिया को एक बहुत ही कमाल का आइडिया आया। उसने सोचा कि अगर सोने से पहले ब्रूनो के दिमाग और शरीर को अच्छी तरह से थका दिया जाए तो शायद ये खर्राटे रुक जाएं। तो एक अच्छी नींद के लिए मिया ने 3 कदम उठाए। पहला कदम, पार्क में लंबी सैर करना, खूब दौड़ना और गेंद के पीछे भागना। दूसरा कदम, तितलियों के पीछे तब तक भागना जब तक कि ब्रूनो एकदम शांत और खुश नहीं हो गया। और तीसरा, सबसे जरूरी कदम, मिया ने उसे प्यार से उसके आरामदायक बिस्तर पर एक करवट लेकर सुलाया। भाग 5। कोजी टाउन में मीठे सपने, जहां अब हैं छोटे छोटे खर्राटे और शांत पड़ोसी। जैसे ही ब्रूनो धीरे से अपनी करवट पर घूमा, एक बहुत ही जादुई चीज हुई। पूरा का पूरा कमरा एकदम शांत हो गया। बिल्कुल ऐसा लगा जैसे किसी ने जादू की छड़ी घुमा दी हो। मिया को तो यकीन ही नहीं हुआ। कोई कंपन नहीं, कोई उड़ती हुई गिलहरी नहीं। उन बड़े गड़गड़ाते खर्राटों की जगह अब बस ये छोटे छोटे प्यारे से खर्राटे गूंज रहे थे। पफ पफ पफ। कोजी टाउन अब पूरी तरह से बदल गया था। कहाँ वो उथल पुथल वाली रातें, हिलती जेली, उड़ती गिलहरियां और फड़फड़ाते पर्दे, और कहाँ अब ये शांत रातें। अब सारे पड़ोसी खुश थे, चिड़ियां अपने घोंसलों में मजे से सो रही थीं, और चांद ने भी खुशी खुशी अपने ईयर मफ्स उतार दिए थे। और हमारा प्यारा ब्रूनो, अब जब उसे इतनी अच्छी और गहरी नींद आ रही थी तो वो बहुत ही प्यारे प्यारे सपने देखने लगा। वो विशाल बजने वाले खिलौनों और कभी न खत्म होने वाले ढेर सारे स्वादिष्ट पपी बिस्किट के मीठे मीठे सपने देख रहा था। वैसे ज्यादातर रातें तो अब शांत ही होती थी, लेकिन कभी कभार
गहरी नींद में ब्रूनो एक बड़ा सा खर्राटा ले ही लेता था। रों। और उसे सुनकर पूरा मोहल्ला बस धीरे से मुस्कुराता और वापस अपनी प्यारी सी नींद में खो जाता। तो मेरे नन्हे साथियों, अब जब इस कहानी का जादू पूरा हो चुका है तो बस यही सोचना है कि आज रात आंखें बंद होने पर किन सुंदर और जादुई चीजों के सपने आएंगे। अब रजाई में दुबकने, एक लंबी सांस लेने और मीठे सपनों की दुनिया में खो जाने का समय है। शुभ रात। मैजिक पिलो स्टोरीज में आपका स्वागत है।